एक नदी के किनारे एक पेड़ पर एक बंदर रहता था। उसी नदी में एक मगरमच्छ भी रहता था। दोनों में दोस्ती हो गई। बंदर रोज उसे मीठे फल खिलाता था। एक दिन मगरमच्छ की पत्नी ने कहा, मुझे बंदर का दिल खाना है। मगरमच्छ दुखी होकर भी बंदर को अपनी पीठ पर बैठाकर नदी पार ले जाने लगा। रास्ते में उसने सच बता दिया। बंदर समझदार था, बोला, अरे, दिल तो मैं पेड़ पर ही छोड़ आया। मगरमच्छ उसे वापस ले आया और बंदर पेड़ पर चढ़कर बोला, दोस्त, भरोसा तोड़ने वालों से दोस्ती नहीं रखते। सीख।